जो चीज़ आपके नियंत्रण में नहीं होती उसे छोड़ देना चाहिए, वो इंसान हो या फिर हालात, और उस पे छोड़ देना चाहिए कि तेरे हाथ में तो है, चल मैं नहीं कंट्रोल कर पा रहा, तू कर, और तू इसको सही रास्ते पर लिया। फिर देखो क्या कमाल होता है। वो इतना बड़ा शक्ति है, इतनी बड़ी सामर्थ्य है, क्या वो ठीक नहीं कर सकते? उनके लिए ठीक करना 1 सेकंड की बात है, बट आपको उनको सरेंडर करना पड़ेगा।